कहानी होती है, लघु कथा बिल्कुल, उसमें वो दोहे आते हैं और सोरठे। दोहे और सोरठे का भेद तो आपको पता होगा कि दोहे में दूसरी और चौथी लाइन मिलती है तुकबंदी, और सोरठे में पहली और तीसरी लाइन। जैसे मित्रता पर कवि कहता है, तो एक दोहा सुनाता हूँ आपको, एक सोरठा सुनाता हूँ। एक मेरे दादाजी का लिखा हुआ है, स्वर्गीय ठाकुर अक्षय सिंह जी रत्नों का। मित्रता पे वो कहते हैं कि ये दोहा है, प्रीत पुरानी ना पड़े जो सज्जन सू लग। यानी वो प्रेम पुराना नहीं पड़ेगा यदि प्रेम करने वाले लोग सज्जन हैं तो। करोड़ बरस जल में रहे तो पथरी तजे न अग। करोड़ों साल भी पत्थर जब समुद्र के तल में रहता है तो भी जब उसे बाहर निकाल के आप घिसेंगे तो उसमें से अग्नि निकलेगी। ऐसा नहीं है कि जल के साथ के कारण पत्थर ने अग्नि का साथ छोड़ दिया। अब इसको फिर से सुनिए, प्रीत पुरानी ना पड़े जो सज्जन सू लग। करोड़ों बरस जड़ में रहे तो पथरी तजे न अग। इस पर एक सोरठा मेरे दादू साहब का लिखा हुआ, नंदी नहर विवेक ज्यों सज्जन दुर्जन दोस्ती। नदी और नहर के विवेक में क्या भेद है? जैसे कि एक सज्जन और दुर्जन व्यक्ति की दोस्ती में भेद होता है। क्या? बाढ़ है क्रम क्रम एक, दूजी क्रम क्रम दूबड़ी। एक नदी जो निकलती है तो वो बहुत लघु होती है, फिर वो बड़ी होती जाती है, और जब समुद्र में जाती है तो उसका विराट स्वरूप हो जाता है। नहर आरंभ में बहुत बड़ी होती है और जैसे जैसे वो खेत पे जाती है वो बिल्कुल सिकुड़ के ट्रिकल में रह जाती है। तो जो सज्जन व्यक्ति होता है उसकी मित्रता शुरू में वो थोड़ा मेजर्ड होगी, थोड़ा रेस्ट्रेंट में रहेगा, देखेगा व्यक्ति कैसा है। लेकिन जब एक बार जब बांध खुलते हैं तो उस सज्जन व्यक्ति की दोस्ती वो बहुत बड़ा रूप, विराट रूप धारण करती है। और जो दुर्जन व्यक्ति है उसकी वो शुरू में बड़ा आडंबर करेगा, बहुत दिखावा करेगा, बहुत प्रेम दिखाएगा, किंतु समय के साथ वो क्षीण पड़ जाएगी। अब ये सोरठा फिर सुने आप, नंदी नहर विवेक ज्यों सज्जन दुर्जन दोस्ती। बाढ़ है क्रम क्रम एक, दूजी क्रम क्रम दूबड़ी। तो रस्टिक विजडम है गांव की जो मित्रता पर, उस पर कहा गया। एक दो दोहा जो परीक्षित ने अनुवाद किया है अंग्रेजी में, ये दोहा मुझे हमेशा मुझे भावुक कर देता है, मुझे रुला जाता है, क्योंकि हम सब का इतिहास है। हम सब अपने अपने पूर्वजों, अपने बुजुर्गों के साथ हमने बचपन बिताया है। किसी के दादाजी, किसी के नाना, किसी के माँ, किसी के बाप के साथ स्मृतियाँ होती हैं। तो कवि उस पर लिखता है, डीगी पाल तलावरी हंसो बैठो आए। यानी जो पाल है, तालाब का जो बॉर्डर है, किनारा जिस पे दीवार बनी हुई है, उस पे हंस आके बैठता है। प्रीत पुरानी जल नहीं, समय के साथ सरोवर सूख गया है जिस सरोवर के किनारे वो बड़ा हुआ था। चुग चुग कंकर खाए, जिस सरोवर पर उसने मोती चुगे थे, और ओल्ड टाइम सेक वो कंकर भी चुग के खाता है। Your translation is? Please read this. So, this is what I tentatively translated. You may correct me if I'm wrong. At the dock of a lake came a swan. His love is so ancient that even when the water is gone, the swan swallows pebbles in place of the pearls. Wow, that's beautiful. That takes it. That pretty much sums it.